हेलो फ्रेंड, ये गाड़ी है अल्टो और इसको स्टार्ट करने के बाद इसमें आवाज़ आ रहा है ची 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 करके। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। तो सुन सकते हैं आप लोग ची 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 करके बहुत ज़्यादा बुरा आवाज़। इधर से बेल्ट वगैरह सब मैंने निकाल दिया है ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो कि बेल्ट का आवाज़ हो सकता है। तो सुन सकते हैं आप लोग ची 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 कितना ज़्यादा कर रहा है। इधर जो यहाँ पे इस साइड मैनिफोल्ड है ना, वहीं से एयर लीकेज हो रहा है और मैनिफोल्ड के थ्रू इंजन के अंदर जा रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों, इंजन के अंदर प्रेशर से हवा जाने के कारण ये चीची चीची करके आवाज़ आ रहा है और आरपीएम भी हाई है। तो चलिए मैनिफोल्ड को खोल के और बांड वगैरह लगा के सही करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों, ये हमारा जो प्रॉब्लम था उसी मैनिफोल्ड से था। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने बॉन्ड वगैरह लगा दिया है। तो हमारा प्रॉब्लम यहीं से था। तो चलिए गाड़ी को पहले स्टार्ट करके देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। तो यहाँ सुन सकते हैं दोस्तों, हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुका है और मैंने इधर से बेल्ट वगैरह भी लगा दिया है और इंजन स्टार्ट है। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे फेसबुक प्रोफाइल को फॉलो ज़रूर करें। ओके, थैंक यू दोस्तों।